भारत की राजनीति के संदर्भ में हम बात करते हैं तो इंदिरा गांधी को यूं ही आयरन लेडी नहीं कहा जाता। इंदिरा गांधी को अटल बिहारी वाजपेयी जी ने पार्लियामेंट में दुर्गा कह दिया था। हालांकि आप कह सकते हैं कि वो परिस्थितियां अलग थी जब उनको प्रधानमंत्री बनाया गया और उनको प्रधानमंत्री सिंडिकेट ने बनाया था। सिंडिकेट को ऐसा लगता डिसीजन तो हम ही लेंगे, लेकिन उनके भी खून में राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन के संघर्षशील गाथा का प्रारूप था और उनके पिताजी दादाजी सबने देखिए कैसे राष्ट्र के लिए एक लंबा संघर्ष लड़ा था। तो वो कहां किसी के दबाव में रहने वाली थी। और हद तो तब हो गई जब सिंडिकेट ने इंदिरा गांधी से पूछे बिना ही नीलम संजीव रेड्डी जो उस समय लोकसभा के अध्यक्ष थे उनको बोला कि राष्ट्रपति के कैंडिडेट होंगे कांग्रेस के। इंदिरा गांधी को बुरा लगा। उन्होंने कहा कि अंतरात्मा से वोट कर दीजिए। और ये देखिए आंध्र प्रदेश से आने वाले एक मजदूर नेता वीवी गिरी को राष्ट्रपति बना दिया। और उसके बाद जो डिसीजंस लिए गए, क्योंकि 1971 में भारत के खिलाफ एक त्रिगुट बन रहा था, भारत को घेरने के लिए पाकिस्तान, चीन और अमेरिका साथ आ रहा था। इंदिरा गांधी ने दिमाग लगाया और नवंबर दिसंबर 1971 में इंदिरा गांधी ने सोवियत संघ के साथ मित्रता संधि करके कहा, अब देखता हूं मैं तुम्हें, आओ। और उसके बाद देखिए 1972 से पहले 1971 में चुनाव करवा लिया और उससे पहले पृथ्वी पर्स की समाप्ति कर दी, 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया और इसके साथ ही भूमि सुधार कर दिया। तो सोशलिस्ट स्ट्रक्चर्स में अपने आप को स्टेब्लिश कर दिया। तो लोहिया जी ने उस समय नारा दिया कि इंदिरा हटाओ और इंदिरा जी ने उसके विपरीत नारा दिया कि गरीबी हटाओ, है ना। और उसके बाद और एक काम क्या किया कि पाकिस्तान के 2 टुकड़े कर दिए, बांग्लादेश। बाद में शिमला समझौता किया और उसमें कहा कि हमारे बीच में जो भी बात होगी वो बाइलेटरल होगी। तभी देवकांत बरवा ने, क्योंकि उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, इंदिरा वाली कांग्रेस के अध्यक्ष थे, उन्होंने कहा इंडिया इज इंदिरा, इंडिया इंदिरा इज इंडिया, यानी भारत ही इंदिरा है और इंदिरा ही भारत है। इस प्रकार की ताकतवर शख्सियत थी इंदिरा गांधी, जिन्होंने भारतीय राष्ट्र को अखंडता के धागे में, एकता के धागे में पिरोकर रखा। भारतीय राष्ट्रीय हितों की किसी भी रूप में कोई समझौता नहीं किया था और साथ ही चाहे रीजनल